तो आगे सारे भाई साहब ये किस लाइन में आ गए आप? हे व्हाट्स अप गाइस, कैसे हो? वेलकम बैक टू अनदर वीडियो गेम चल रहे हैं। आज हम लोग खेलने वाले हैं F1 मोबाइल रेसिंग गेम। चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। चलिए शुरू करते हैं। ये भी एक आगे का मुझे नहीं पता, इधर से आने वाली बहुत अच्छा गेम है। चलिए शुरू करते हैं। तो हाँ गाइस, हमारा गेम होने वाला स्टार्ट। अब चलते हैं, सबकी चट्टी फाड़ के रख देते हैं क्योंकि अपन तो प्रो वाले बंदे हैं ना यार। औकात में रहो। प्रो बंदे अब नहीं ऐसे हो सकते हैं। अरे बढ़ना यार, क्या बेइज्जती करवा रही है सारा, यहीं पे करवा दिया लगा ना मजा। तो मैं जीतूंगा और ये चीनी लोग हार जाएंगे। अबे क्या हरकत कर रही है, अभी दिखा गाइस, सबसे आगे मैं निकलूंगा। ये सब मेरे पीछे रहेंगे और रोएंगे कि मैं किसके साथ रेस लगा रहा हूँ, क्योंकि मैं हूँ प्रो प्रो प्रो। बहुत बढ़िया। फॉर्मूला 1 कार्स। हाँ गाइस, ये गाड़ियाँ बहुत खतरनाक गाड़ियाँ होती हैं, मज़ा आ जाती है चलाते में। हर लड़का जब डिप्रेशन में जाए ना, ये गाड़ी चलाए मेरे बिंदास। हर लड़का नहीं, मतलब जिसके पास पैसे हैं। इसी ट्रैक पे जल्दी और कहीं जल्दी रोड होती है, लिखे रोड पे चलाते हैं ऐसा वैसा। रोड पे नहीं होती जल्दी से इसी ट्रैक पे। इसकी प्रैक्टिस भी लगती है, भयानक खतरनाक वाली गाड़ी मिलेगी की ऐसी थोड़ी ना हो जाएगी। पता है आप लोग कहोगे ये लड़का बकवास कर रहा है। हाँ, मैं बकवास कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पास कोई, सॉरी दोस्तों, डायलॉग भूल गया। क्या बताऊँ मैं। समझ सकते हो आप मेरी भावनाओं को। मैंने जो वीडियो डाला है ना, आप उससे मेरी भावनाओं को समझ सकते हो कि मैं क्या करूं। कुछ भी बके जा रहा हूँ, बके जा रहा हूँ, बके जा रहा हूँ। जी रेस खेलेंगे अब। तो हाँ गाइस, हमारी रेस चुकी है फिर स्टार्ट। चलिए इसी रेस को जीत के आते हैं, क्योंकि अब तो अपन हो गए प्रो। कोई नहीं यार, हरा नहीं, क्या बके जा रहा हूँ, मेरे मुझे खुद नहीं पता। मतलब कोई नहीं हरा सकता मुझे, यही मैं कहना चाहता हूँ आप लोगों से कि मैं प्रो गाय तो मिलता। मतलब वो वाली मिलता नहीं गाय। चलो जीत के आते हैं। ये बात जीत जाएंगे कन्फर्म है। ये जीत गए। अरे सर बेइज्जती क्यों करवाते हो? अब जीत जाएंगे पर अरे अभी भी नहीं जीते। अबे मेरे जान किस तरह तू यार, मैंने ध्यान ही नहीं दिया इस पे। अब रुको, इसको पीछे छोड़ूंगा मेरे को। ये मेरे से आगे कैसे निकला? हाँ नहीं तो ये मुझे हरा ही नहीं सकता, क्योंकि मैं हूँ प्रो गाय। ये बात बस निकलने वाला है वो पीछे मेरे से। अबे नहीं, अबे नहीं, अबे नहीं और अबे यार।
दोनों हार गया इस बार। तो हाँ गाइस, अब तक के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय। हाँ यार, मेरे साथ ऐसा क्यों होता है यार। नारियल के शक्ल का भड़वा साला।